अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इकबाल मलिक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल दादा ऑटो इंजीनियरिंग। तो दोस्तों, मसला ये है कि आज थोड़ी सी तबीयत नासाज थी, आपको मेरी आवाज़ से भी पता चल रहा होगा। तो बच्चों ने आज कहा कि दादाजी हमारी वीडियो बना दो, आज चलो आप जो है वो आज कोई वीडियो नहीं बना रहे थे, चलो हमारी वीडियो बना दो। तो मैंने सोचा कि चलें यार, यूट्यूब पे काम करना है तो बच्चों की वीडियो तो आनी चाहिए ना दोस्तों की। तो ये हमारे मुंडे लड़के जो काम करते हैं, सॉरी पंजाबी आ जाती है यार बीच बीच में। तो जो लड़के काम करते हैं जनाबे वाला, उनकी जो है वीडियो वो आज मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जी हमारे सीनियर कारीगर हैं, इनका नाम है जी अंसर साहब, मिस्त्री अंसर। तो ये जी इसका पिछली प्लेट खोल रहा है, शाफट वाली जो पिछली लिंकों वाली शाफट की प्लेट वो। बाकी ये बच्चे काम कर रहे हैं लड़के जो हैं, ठीक है। इस ट्रैक्टर का मैंने रिव्यू करा दिया आपको, इसका नक्श भी बता दिया पहली वीडियो में कि इसको प्रॉब्लम क्या थी। अब इसकी फ़िटिंग वगैरह रहती है वो हम करेंगे। अच्छा, मसला ये था कि मैंने आपसे डिस्कस ये करनी थी कि एक मुझे सवाल आया था किसी दोस्त की तरफ से कि जो 360 ट्रैक्टर है, इसको हम अगर 5 रिंगे पिस्टन डाल दें तो क्या वो 5 रिंग से इसकी पावर इंक्रीज़ हो जाएगी। तो मैंने उनको कमेंट्स बॉक्स में जवाब तो दे दिया था, लेकिन मैंने कहा कि चलो इस पर एक वीडियो भी बनती है क्योंकि दोस्तों को भी पता चल जाए। असल मसला है, मेरे नॉलेज के मुताबिक इसकी पावर इंक्रीज़ नहीं होती, कम हो जाती है। उसकी रीज़न मैं ये बताता हूँ आपको कि जब ये ट्रैक्टर 79 मॉडल 78 मॉडल जो 135 आते थे ना, उनमें 5 रिंगे पिस्टन जो थे ना वो आते थे पतरी वाले रिंग। आप दोस्तों में से मुझे ये बताना है कि किसको पतरी वाले रिंगों का पता है कि वो पतरी वाले रिंग जो हैं वो आते थे और कैसे डाले जाते थे, ये आपने मुझे बताना है। अच्छा, उसके बाद जनाबे वाला कंपनी ने क्या किया कि जब 240 आया तो फिर इन्होंने वो रिंग हटा दिए। तो कंपनी देने लगी 5 रिंग जो थे वो दूसरे आम जैसे आजकल चल रहे हैं ये वाले रिंग, पतरी वाला रिंग ख़त्म कर दिया उन्होंने। तो उन्होंने पावर इंक्रीज़ 240 की और पतरी वाला रिंग जो था वो हार्ड था वो उन्होंने ख़त्म कर दिया। उसके बाद ये जैसे जैसे चलता रहा फिर 4 रिंग आ गए इसके, ठीक है। फिर जब ये 60 इन्होंने 260 दिया है तो उसमें उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने भाई नो रिंग ही 3 कर देते विचों, ठीक है। वो 3 रिंगे हो गए, टर्बो भी लगा दी और रिंग भी 3 कर दिए। इनका मकसद सिर्फ इसको पावर को इंक्रीज़ करना है। इसमें अच्छा फ़ायदा ये होता है कि ट्रैक्टर की पावर हो जाती है, क्योंकि जितना रिंगों का बोझ है वो कम कर सकते हैं, वो सिलेंडर से कम कर देते हैं। तो नुकसान जो है इसका वो ये होता है कि इस इंजन की लाइफ कम हो जाती है, ठीक है। जहाँ पे वो 5 रिंग जो वाले इंजन है ना वो चलते हैं कोई 5 साल 4 साल 5 साल चल जाते थे, ये 5-4 साल नहीं चलता इंजन। अगर आप इससे काम लें तो ये ट्रैक्टर 5-4 साल कभी भी नहीं चलता, जिनको 3 रिंगे आते हैं पिस्टन। इससे पावर इंक्रीज़ हो जाती है लेकिन ट्रैक्टर की लाइफ ख़त्म हो जाती है। तो 5 रिंगे पिस्टन होंगे तो उसकी लाइफ ज़्यादा होगी, पावर जो है वो कम हो जाएगी। तो ये था भाई का सवाल जिसका मैंने मुनासिब समझा कि आपको जवाब दे दें। तो अगर इसके बारे में किसी को नॉलेज है, कोई और बात इसके बारे में ऐड करना चाहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें, क्योंकि हम सब भाई जो हैं वो जिनको इल्म है चीज़ का, चलो उससे हमें भी फ़ायदा हो जाए, हमें भी पता चल जाए। जो हमारे इल्म में था वो मैंने आपको शेयर कर दिया कि 60 ट्रैक्टर जो आता है, 60 नहीं 240 हो 60 हो जो भी हो, ठीक है। कोई भी ट्रैक्टर है, कोई भी इंजन है जिसमें रिंग ज़्यादा होंगे उसकी पावर जो है वो कम होगी, जिसके रिंग कम होंगे उसकी पावर ज़्यादा होगी। क्योंकि मैंने बड़े इंजनों का भी काम किया, उसमें भी यही प्रॉब्लम होती है कि बड़े इंजन है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, 40-12 इंजन आया परकन का 12 सिलेंडर, वो 40-12 में उन्होंने 3 रिंग दिए हुए हैं, 160 मिली बोर पिस्टन होता है उसका। तो उसमें भी उन्होंने 3 रिंग दिए हैं और इतने नरम रिंग होते हैं कि बड़े आराम से आप उनको रिंगों को चढ़ा लें। अगर आप कोशिश करें कि किसी हार्ड क्लम्प से उन रिंगों को डालने की कोशिश करें तो मेरा ख्याल वो रिंग टूट जाए। तो ये बात होती है कि उन्होंने रिंग की कैपेसिटी जो है वो कम की है, रिंगों को उन्होंने नरम से नरम करने की कोशिश की है। ये उनकी थ्योरी है कि उससे इसकी पावर इंक्रीज़ होती है और हो जाती है, ये कन्फर्म बात है। तो जिन भाइयों का ये ख्याल है कि इससे पावर बढ़ जाती है या ये कोई बात करता है कि 5 रिंगे पिस्टन से पावर बढ़ जाती है, तो मेरा ख्याल नहीं है कि पावर बढ़ जाती है, पावर कम होती है।
और इंजन जो है वो मज़ीद जो है वो गर्म होना शुरू हो जाता है। अगर आप उसको 260 तीन रिंगे वाले पिस्टन के साथ कंपेयर करेंगे तो वो उसकी जो है ना वो पावर में काफ़ी फ़र्क आ जाता है। तो ये उसका सवाल था। मेरे पास एक 60 ट्रैक्टर आया भी था, जो मैंने आपको उसकी वीडियो मेरे चैनल पे पड़ी, अगर किसी ने देखनी है तो उसका भी मसला यही था कि उस ट्रैक्टर का जो ब्लॉक उन्होंने बदला और उनके स्लीव लगवा दिए, क्रैंक की क्लीनेस ठीक नहीं थी, काफ़ी प्रॉब्लम थी। ना खरादिये ने चेक किया, ना मैकेनिक साहब ने कुछ चेक किया। तो मेन मसला उसमें ये था कि उस ट्रैक्टर की क्लीनेस उन्होंने 3000 रखी हुई थी 3 रिंगों की, हालांकि ये ज़्यादती थी उसके साथ। तो हमने क्या किया कि हमने उसकी जो क्लीनेस थी वो बढ़ा दी और अल्हम्दुलिल्लाह ट्रैक्टर ठीक हो गया, ज़ोर भी ठीक लगाता है, अब उसकी आवाज़ भी ठीक होगी। वरना ना तो वो ज़ोर लगाता था ट्रैक्टर, ना ही वो जनाब गर्मी जो थी वो टेम्परेचर छोड़ता और ना ही वो ज़ोर लगाता था ट्रैक्टर। ये प्रॉब्लम थी उसकी। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने क्लियर कर दिया। उसमें काफ़ी प्रॉब्लम थी, वो मैंने उस वीडियो में ऐड की है, या मैं नहीं बताना चाहता क्योंकि आपका टाइम वेस्ट होगा। तो ये सारी प्रॉब्लम थी। तो बाकी जनाब मैंने सवाल का जवाब दे दिया है। अगर उसमें कोई बंदा ऐड करना चाहता है, कमेंट बॉक्स हाज़िर है जनाब, वो ऐड कर सकता है। तो बाकी इंशाल्लाह मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपने भाई इकबाल मलिक को दे इजाज़त। दुआओं में याद रखा करें, वीडियो को वॉच किया करें, चैनल को यार सब्सक्राइब करें, तो फिर ऑल पे बटन जो है ना वो अपना बेल आइकॉन का बटन वो लाजमी प्रेस कर लिया करें और उसको ऑल पे कर लिया करें। तो बच्चों की या जनाब हमारे ये जो लड़के काम करते हैं उसकी वीडियो आपने देखनी है और इसको जनाब आपने अप्रिशिएट करना है, क्योंकि लड़के खुश हो जाएंगे कि हमारी वीडियो बनी है सारी। तो आज कोई प्रॉपर जो था वो टॉपिक नहीं था, मेरा ये सवाल था। मैंने कहा चलें यार, सवाल का जवाब भी हो जाएगा, साथ वीडियो भी बन जाएगी। तो ये जनाब सारी सूरत हाल वर्किंग है जो आप देख रहे हैं। तो इंशाल्लाह मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखा करें, वीडियो को वॉच किया करें। अल्लाह हाफिज़।